हाँ, हेलो दोस्तों, नमस्ते। मैं जा रही हूँ लड्डू बनाने। मखाने का, काजू, बादाम, किशमिश, काली मिर्च है, ये मिश्री है, ये चने का भूजा, इसे जा रही हूँ बनाने। जा रहे हैं, इसको हल्का भून दो। भुजा गया है, अब इसको उतार दे रहे हैं। खाना भी थोड़ा कर लूँ, क्रिस्पी कर दूँ इसको। ये भी हल्का गर्म हो गया, अब इसको उतार दे रहे हैं। बस ये ड्राई फ्रूट है तो कर दे रहे हैं। मेरा ये भी भुना गया। काली मिर्च है, थोड़ा सा गर्म कर दो। भुना गया ये मेरा काली मिर्च। अच्छा, इसको पीस लो। चना पहले पीस लो, फिर उसके बाद ड्राई फ्रूट पीसूँगी, फिर मखाने पिसाएगा। सत्तू पीस गया, ये मखाने पीस दूँगी। हटा ले, मखाना भी मेरा पिसा गया, दरदरा। ड्राई फ्रूट, ये काली मिर्च भी पीस देगा, दोनों मिक्स करके पीसते रहेंगे। मेरा पिसा गया ये भी। मिश्री, मिश्री पीस दे रही हूँ। अब मेरा मिश्री भी पिसा गया है। दोस्तों, अब घी डालूंगी, करूँगी। अब मैं डाल दे रही हूँ सत्तू। मखाना डाल दे रही हूँ, ड्राई फ्रूट। अब मिक्स कर ले रहे हैं इसमें थोड़ा देर। लड्डू खाने पर खांसी नहीं होता है, ठीक हो जाता है खांसी जुकाम। तो डाल दे रहे हो मिश्री।
मिक्स हो गया। ये लड्डू बना, दूध थोड़ा डाल दे रही हूँ। हो जाएगा ना तो मैं लड्डू बना लूँगी। ठंडा हो जाए तो लड्डू बना लेंगे। थोड़ा कम डाला। दोस्तों थोड़ा ठंडा हो गया, मैं इसको लड्डू बना ले रही हूँ। आप लोग भी ऐसे ही बनाइएगा, खांसी जुकाम सही हो जाएगा। लड्डू आप लोग खाओगे तो ऐसे ही रोज एक एक लेके खाते रहो लोग भी। लड्डू बना लीजिए, चाहे बर्फी बना लीजिए। सारा लड्डू बन गया मेरा। तो मेरा बन गया। आप लोग भी ऐसे ही बनाइए, खाइए। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा तो आप लाइक सब्सक्राइब प्लीज़ कीजिए।